फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। तो आज हम पढ़ने वाले हैं ऑर्गेनाइजेशनल बिहेवियर एंड इंट्रोडक्शन। इसके अंदर हम पढ़ेंगे मीनिंग एंड डेफिनेशन ऑफ ओबी, नेचर और फीचर्स ऑफ ओबी एंड प्रोसेस ऑफ ओबी। सो फर्स्ट ऑफ ऑल, ऑर्गेनाइजेशनल बिहेवियर होता क्या है। हमारा ऑर्गेनाइजेशनल बिहेवियर वर्ड बना है दो वर्ड से मिलकर, ऑर्गेनाइजेशनल प्लस बिहेवियर। सो बेसिकली ऑर्गेनाइजेशन क्या होता है, जहाँ पे दो या दो से ज़्यादा लोग मिलकर काम करते हैं किसी पर्टिकुलर ऑब्जेक्टिव को अचीव करने के लिए। एंड बिहेवियर मीन्स कि जो इंडिविजुअल है वो कैसे एक्ट कर रहा है, कैसे रिएक्ट कर रहा है किसी भी सिचुएशन में, वो कैसे बिहेव कर रहा है, उसकी क्या क्या एक्टिविटीज़ है, ठीक है, वो किस कंडीशन में कैसे बिहेव करता है, हम ये चीज़ स्टडी करते हैं उसके बिहेवियर की। ठीक है, तो ऑर्गेनाइजेशनल बिहेवियर हमारा क्या बताता है कि वाई पीपल बिहेव इन अ पर्टिकुलर मैनर इन एन ऑर्गेनाइजेशन, और वाई वन पर्सन और अ ग्रुप ऑफ पर्सन हैपन्स टू बी मोर प्रोडक्टिव। यानी ऑर्गेनाइजेशनल क्या है, हमारे ह्यूमन बिहेवियर की स्टडी करता है ताकि हमारे ऑर्गेनाइजेशनल की इफेक्टिवनेस को हम इंक्रीज कर सकें। इसके बाद है डेफिनेशन। Behavior is directly concerned with understanding, prediction and control of human behavior in organization। यानी हम यहाँ पे क्या करें, डायरेक्ट अंडरस्टैंड कर रहे हैं बिहेवियर को इंडिविजुअल के, उसको प्रिडिक्ट कर रहे हैं और कंट्रोल कर रहे हैं ताकि वो हमारे ऑर्गेनाइजेशन की हम इफेक्टिवनेस को इंक्रीज़ कर सकें, उनको सेटिस्फाई कर सकें, उनके एक्शन रिएक्शन को हम प्रिडिक्ट कर सकें और इन फ्यूचर वो पॉजिटिव एक्शन लें, सेटिस्फाई हों। ठीक है, इसलिए हम करते हैं ऑर्गेनाइजेशन बिहेवियर स्टडी। फीचर्स क्या हैं ऑर्गेनाइजेशनल बिहेवियर के। सो फर्स्ट हमारा ओबी इज़ अ सिस्टमैटिक स्टडी, यानी नॉट जस्ट अ गैस वर्क स्टडी। ये नहीं है कि तुक्का मार दिया या कुछ भी, हमारी होगी ओबी की स्टडी। तो हम एक इंडिविजुअल पर्टिकुलर बंदे को अगर हम देखना चाहते हैं कि वो कब क्या एक्ट कर रहा है, कैसे वो रिएक्ट कर रहा है, तो हमें उसे मतलब अच्छे से समझना होगा। तो ये क्या है, गैस वर्क नहीं है, ये रिलेशनशिप स्टडी करता है बिटवीन कॉज एंड इफेक्ट, और उसके बेस पे हम अंडरस्टैंड करते हैं इंडिविजुअल के बिहेवियर को। इसके बाद है सब्जेक्ट मैटर ऑफ ओबी, यानी अंडर ओबी द स्टडी इज प्रिलिमिनरी रिलेटेड टू इंडिविजुअल, ग्रुप, ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर, टेक्निक्स एंड एनवायरनमेंट। तो हम इन सारी चीज़ों को यहाँ पे डिफरेंट सिचुएशन में ऑब्जर्व करते हैं, स्टडी करते हैं, वेरियस टेक्निक्स यूज़ करते हैं सो दैट हमारे ऑर्गेनाइजेशनल बिहेवियर का जो एम है, जो ऑब्जेक्टिव है, उसको हम अचीव कर सकें। देन है हमारा ओबी इज़ एप्लीकेशन ओरिएंटेड, यानी ओबी क्या है, हमारा हेल्प करता है टू एनहांस द एफिशिएंसी एंड इफेक्टिवनेस ऑफ ऑर्गेनाइजेशन। स्ट्रेस को कम करता है, कहाँ पे हमने ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर को कैसे रिलेट करना है, कैसे वर्कर्स को मोटिवेट करना है, कैसे उनसे कम्युनिकेट करना है, कैसे लीडरशिप स्टाइल हमने फॉलो करना है, कब ट्रेनिंग प्रोवाइड करवानी है, तो ये सारी चीज़ों में हेल्प करता है हमारा ओबी। तो ओबी इज़ अ एप्लीकेशन ओरिएंटेड। ना फोर्थ वन इज़ ओबी इज़ परफॉर्मेंस ओरिएंटेड, यानी ओबी से हमें पता चलता है कि जो इंडिविजुअल उसकी परफॉर्मेंस कैसे अप डाउन हो रही है ना। अगर उसकी इंडिविजुअल की जो परफॉर्मेंस है वो अप हो रही है या लो हो रही है, तो वो कैसे हो रही है, क्यों हो रही है, क्या उसको ट्रेनिंग की रिक्वायरमेंट है, हम कैसे उस चीज़ को इम्प्रूव कर सकते हैं, ये सारी चीज़ें हम यहाँ पे स्टडी करते हैं। फिफ्थ है हमारा ओबी इज़ अ पार्ट ऑफ मैनेजमेंट। तो ओबी और मैनेजमेंट दोनों ही क्या है, इंटर रिलेटेड है। ओबी मैनेजमेंट में हेल्प करता है और मैनेजमेंट ओबी में हेल्प करता है, और इन दोनों से मिलकर ही हम क्या करते हैं, अपने ऑर्गेनाइजेशन के गोल्स को अचीव कर सकते हैं। ऑब्जेक्टिव कैन नॉट बी अचीव्ड विदाउट ह्यूमन रिसोर्स, देयरफॉर इट इज़ इम्पोर्टेंट फॉर अ मैनेजर टू हैव नॉलेज ऑफ ओबी, एंड देयरफॉर इट कैन सेड दैट ओबी इज़ नॉट बोर्न टू रिप्लेस मैनेजमेंट, बट ये क्या है, एक दूसरे की हेल्प करते हैं, एक दूसरे के लिए इम्पोर्टेंट है, इंटररिलेटेड है। ठीक है, तो दोनों ही ज़रूरी हैं किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के ऑब्जेक्टिव अचीव करने के लिए। देन है हमारा ओबी हैज़ 3 लेवल्स ऑफ स्टडी। तो ओबी के अंदर हम 3 लेवल पे स्टडी करते हैं, इंडिविजुअल के लेवल पे, ग्रुप लेवल पे एंड ऑर्गेनाइजेशनल लेवल पे। ठीक है, तो कौन कौन से 3 लेवल हैं हमारे, इंडिविजुअल लेवल,
ग्रुप लेवल एंड ऑर्गेनाइजेशन लेवल। यानी एक हम इंडिविजुअल को देख रहे हैं कि वो कैसे एक्शन कर रहा है, कैसे एक्ट कर रहा है, कैसे रिएक्ट कर रहा है। ग्रुप लेवल की अगर कोई पर्टिकुलर ग्रुप में काम कर रहे हैं तो वो कैसे बिहेव कर रहे हैं, ठीक है। फिर है हमारा ऑर्गेनाइजेशन लेवल की, हमारा पूरे ऑर्गेनाइजेशन में जो पर्सन्स है वो कैसे काम कर रहे हैं। और ओबी हमारा क्या है, एक नॉर्मेटिव साइंस है जो एक्सेप्ट किया गया है ओवरऑल एंड इट इज़ पॉपुलर। OB इज़ एन ऑप्टिमिस्टिक अप्रोच, साइंस भी है और आर्ट भी है, यूनिवर्सल एप्लीकेशन है OB। और हम इसके बोल सकते हैं कि OB क्या है, एक चेंज ओरिएंटेड है, हेल्प करता है एक्सप्लेनेशन करने में, कंट्रोल ह्यूमन बिहेवियर करने में, ठीक है, प्रेडिक्ट करने में। और ये सिर्फ ह्यूमन बिहेवियर से इस तक नहीं है, इसका जो कंसेप्ट है वो वाइड है, न्यू फील्ड ऑफ स्टडी है। और नॉर्मेटिव साइंस का मतलब एक्सेप्ट बाय ऑल एंड पॉपुलर, ऑप्टिमिस्टिक अप्रोच, यूनिवर्सल एप्लीकेशन एंड OB इज बोथ साइंस एंड आर्ट। सो इसके बाद हमारा आता है प्रोसेस ऑफ OB। इसके अंदर फर्स्ट हमारा बिहेवियर एनालिसिस। तो अभी हमने क्या पढ़ा था, 3 लेवल पे हम बिहेवियर को एनालाइज करते हैं। फर्स्ट हम करेंगे इंडिविजुअल लेवल पे कि उसका कैसा एटीट्यूड है, कैसी लर्निंग स्किल है, कैसे वो मोटिवेट होता है, क्या उसका कॉन्फिडेंस है, वर्क सेटिस्फेक्शन कितना, ये सारी चीज़ें हम एनालाइज करेंगे। फिर हम देखेंगे ग्रुप लेवल पे कि ग्रुप में कम्युनिकेशन कैसी है, लीडरशिप कैसी है, पावर कैसी है। उसके बाद हम देखेंगे ऑर्गेनाइजेशन लेवल पे कि ऑर्गेनाइजेशन का कल्चर कैसा है, ऑर्गेनाइजेशन की वैल्यू कैसी है, ऑर्गेनाइजेशन चेंजेस कैसे हैं, ठीक है। इन सारी चीज़ों को हम एनालाइज करते हैं। सेकेंड नंबर पर हमारा आता है अंडरस्टैंडिंग बिहेवियर, यानी हमने सारी चीज़ों को एनालाइज कर दिया। उसके बाद हम देखेंगे कि हम उनके बिहेवियर को अंडरस्टैंड करेंगे कि वो ऐसा क्यों कर रहे हैं, एनालाइज करेंगे और एक उनको अच्छे से अंडरस्टैंड करना ताकि हम उनकी एफिशिएंसी को इंक्रीज कर सकें, ठीक है। Only on the basis of these factors it is decided as to what type of behavior is required in respect of any employees, ठीक है। तो हम यहाँ पे उस चीज़ को अंडरस्टैंड कर रहे हैं बिहेवियर को। देन प्रिडिक्शन ऑफ बिहेवियर, यानी हमने बिहेवियर को अंडरस्टैंड कर लिया, फिर हम करेंगे कि उनके अंदर एक टीम लेके आना कि वो अच्छे से एज ए टीम वर्क हमें काम करें ऑर्गेनाइजेशन के अंदर। इन ऑर्डर टू प्रिडिक्ट बिहेवियर द चीफ फैक्टर्स ऑफ बिहेवियर कोज एंड इफेक्ट आर एस्टैब्लिश, ठीक है। तो हम यहाँ पे उनके अंदर एक कि वो मतलब एक ग्रुप में काम करें, हम इस चीज़ को प्रिडिक्ट करेंगे। फिर है कंट्रोल ऑफ बिहेवियर। तो 4th स्टेज पे हम क्या करते हैं कि जहाँ तक हमें लगता है कि हमें कंट्रोल की रिक्वायरमेंट है वहाँ पे हम कंट्रोल करेंगे। एट द 3rd लेवल इट बिकम्स क्लियर हाउ एंड व्हेन एन एम्प्लॉय विल बिहेव इन अ पर्टिकुलर मैनर। तो हमें यहाँ पे जाके अच्छे से पता लगता है कि जो इंडिविजुअल है उसकी क्या उसकी एक्सपेक्टेशंस हैं, क्या पॉसिबिलिटी है, वो कैसे कैसे काम कर रहा है। यहाँ तक हमें इस लेवल पे जाके सब कुछ क्लियर हो जाता है, ठीक है। तो हम देखते हैं कि हम उसको कैसे कंट्रोल कर सकते हैं। इसके बाद हमारा 5th आता है ऑर्गेनाइजेशनल इफेक्टिवनेस। सो ऑर्गेनाइजेशनल इफेक्टिवनेस मीन्स कि हम यहाँ पे चेक करेंगे कि हमारे जो भी OB ने अब तक जितने भी एक्शन लिए हैं वो सक्सेसफुली हो रहे हैं कि नहीं हो रहे, हैज़ द एक्शन टेकन बीन सक्सेसफुल और नॉट। फिर उसके बाद हम फीडबैक देखेंगे कि ये हमारी फाइनल स्टेज होती है OB की। तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, द इंफॉर्मेशन अबाउट द ऑब्जेक्टिव्स एंड द एक्चुअल रिजल्ट्स अलोंग विद डेविएशंस आर ऑब्टेन्ड एंड ऑन द बेसिस ऑफ दिस इंफॉर्मेशन द प्रोसेस ऑफ OB वंस अगेन गेट स्टार्टेड। यानी जहाँ जहाँ हमें लगता है कि हमारे मतलब एक्शन लेने की रिक्वायरमेंट है, जहाँ जहाँ से हमारे डेविएशन निकल के आए हैं हम वहाँ से दोबारा एक्शन लेंगे सो दैट जो हमारा ऑब्जेक्टिव है OB का, ठीक है, वो सक्सेसफुल हो सके। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग। प्लीज़ लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब। हैव अ गुड डे।